दोस्तों अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हो। मतलब कि अगर आप गाना सुन रहे हो और आवाज़ नहीं आती है या फिर आपके पास कोई कॉल करता है नहीं बजता है यानी स्पीकर काम नहीं करता है, आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है, कैसा भी प्रॉब्लम हो कैसे सही कर सकते हो। आज इस वीडियो में 3 से 4 तरीके बताऊँगा जिसे करने के बाद फ़ोन में ये प्रॉब्लम सही हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। अगर आप जानना चाहते हो सिंपल सा प्रोसेस है, छोटी सी वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप करें स्टार्ट। हेलो नमस्ते, मेरा नाम है सत्य, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल फास्ट पोस्ट में। चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक कर देना। हम इतने मेहनत से वीडियो बनाते हैं आपके लिए, तो ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर प्रेस करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, स्पीकर काम नहीं कर रहा है, 3 से 4 तरीका बताऊंगा। जो पहला तरीका है, फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर नीचे आइए, नीचे देखिए ऑप्शन है साउंड्स एंड वाइब्रेशन, यह ऑप्शन सेलेक्ट करना है और ये सेटिंग आपको देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर ये साउंड एंड वाइब्रेशन ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है, देखना नीचे यहाँ पर या फिर ऊपर ऑप्शन होगा। अगर फिर भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है, ऊपर देखिए सर्च करने के लिए ऑप्शन है और ये सर्च आइकन के ऊपर क्लिक करके यहाँ से आप साउंड लिख कर सर्च कर सकते हो। जैसा आप यहाँ से साउंड लिख कर सर्च करोगे, यह ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो कुल मिला के फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन ऑप्शन ढूंढ कर इसे सिलेक्ट करना है। ये करने के बाद नीचे आइए, नीचे देखिए ऑप्शन है वॉल्यूम, तो यहाँ से वॉल्यूम सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर देखिए रिंगटोन मीडिया नोटिफिकेशन सिस्टम, तो ये ऑप्शन यहाँ पर बंद है या फिर ऑन है वो आपको चेक करना है। जैसे मेरे फ़ोन में यह ऑप्शन यहाँ पर देखिए ऑन है, नोटिफिकेशन इसे भी ऑन कर लेता हूँ, सिस्टम इसे भी ऑन करना है। देखिए यहाँ पर ये ऑप्शन अभी ऑन है। हो सकता है यहाँ पर ये सारे ऑप्शंस रिंगटोन मीडिया नोटिफिकेशन सिस्टम ये आपके फ़ोन में यहाँ पर इस तरीके से बंद होंगे। अगर ये बंद होंगे तो यहाँ पर फ़ोन में स्पीकर नहीं बजेगा। तो सबसे पहले आपको इसे इस तरीके से बढ़ाना है, ठीक है, आपको इस तरीके से इसे बढ़ाना है, ये कीजिए। और ये करने के बाद नीचे आपको यहाँ पर ये यूज़ वॉल्यूम की फॉर मीडिया इसे भी ऑन कीजिए, तो ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। ठीक है, आपको ये करना है, ये चेक करना है यहाँ पर ये ऑन है या फिर नहीं है। अगर ये करने के बाद भी ये प्रॉब्लम सही नहीं होता है तो यहाँ से बैक कीजिए। बैक करने के बाद यहाँ पर पावर बटन के ऊपर एक बार होल्ड करना है। जैसे यहाँ पर होल्ड करोगे, यहाँ पर देखिए ऑप्शन है रिस्टार्ट या फिर आपके फ़ोन में ऑप्शन होगा रिबूट। रिस्टार्ट या फिर रिबूट ऑप्शन होगा, यहाँ से आपको फ़ोन रिस्टार्ट करना होगा। जैसे आप रिस्टार्ट करोगे फ़ोन स्विच ऑफ होगा ऑटोमेटिकली, फिर फ़ोन ऑन हो जाएगा। अगर फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम होगा वो यहाँ पर एक तरीके से फिक्स हो जाएगा और स्पीकर से आवाज़ आएंगे। ये भी आपको करना है। अगर ये करने के बाद भी अगर नहीं होता है सही, फिर यहाँ से जैसे आप फ़ोन रिस्टार्ट करोगे, फ़ोन में क्या करना है, आपको सेटिंग ओपन करना है। ठीक है, सेटिंग ओपन करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर साउंड्स एंड वाइब्रेशन यह ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यह ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। जैसे आप यहाँ पर नीचे आओगे, नीचे देखिए ऑप्शन है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स, यह ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ पर देखिए दो ऑप्शंस हैं, डॉल्बी एटम्स फॉर गेमिंग, ये दो एडिशनल फीचर्स हैं। जब आप फ़ोन में ईयरफोन कनेक्ट करोगे, ये दोनों सेटिंग ऑन करके यूज़ कर सकते हो। आपको स्पीकर से डॉल्बी एटम साउंड सुनने को मिलेगा। जब आप गेम खेलोगे, गेम में भी आपको डॉल्बी एटम इफेक्ट सुनने को मिलेगा जब आप ईयरफोन कनेक्ट करोगे। ठीक है, ये एडिशनल फीचर्स हैं जिसे आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर नीचे ऑप्शन है ऐड ऑफ साउंड, ये सिलेक्ट करना है। ये सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर नीचे देखिए अंडर 30 ईयर्स ओल्ड, 30 to 60 ईयर्स ओल्ड, ओवर 60 ईयर्स ओल्ड, और यहाँ से आपको ओवर 60 ईयर्स ओल्ड इसे सिलेक्ट करना है। जैसे आप इसे सिलेक्ट करोगे, इससे क्या होगा ना, आपके फ़ोन को लगेगा आपका उम्र 60 साल से ऊपर हो चुका है और यहाँ पर स्पीकर का जो आवाज़ है वो कई गुना तक बढ़ जाएगा। फ़ोन ऐसे ट्रीट करेगा जैसे मानो आपका जो एज है वो 60 साल से ऊपर है और आपको कम सुनाई देता है, तो आपको ज़्यादा साउंड की ज़रूरत है, ज़्यादा आवाज़ की ज़रूरत है। तो यहाँ पर आपको इसे ओवर 60 ईयर्स ओल्ड करना है। ऊपर फिर देखिए ऑप्शन है ऐड ऑफ साउंड फॉर, यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है जैसे मीडिया एंड कॉल्स ओनली, मीडिया ओनली कॉल्स, तो यहाँ से आपको मीडिया एंड कॉल ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये ऑप्शन सेलेक्ट करने से क्या होगा ना, जब आप कॉल पर किसी के साथ बातें करती हो, ठीक है, जैसे आप कॉल पर किसी के साथ बातें करती हो या फिर कोई आपके कॉल करता है तो उसकी आवाज़ आपको सही से सुनाई नहीं देता है या फिर आपकी आवाज़ उसे सही से सुनाई नहीं देता है। अगर आप यहाँ पर ऐड ऑफ साउंड में आकर यहाँ से ऐड ऑफ साउंड फॉर मीडिया एंड कॉल्स करोगे, दोनों की आवाज़ क्लियर दोनों को सुनाई देगा
ये वाले स्पीकर का आवाज़ भी बढ़ जाएगा, साउंड बढ़ जाएगा और ये वाले स्पीकर का आवाज़ भी बढ़ जाएगा। तो ये करना है और उसके साथ ही जब आप फ़ोन में मीडिया प्ले करोगे, ऑडियो सुनोगे, वीडियो प्ले करोगे, आपको क्लियर और लाउड काफ़ी तेज़ आवाज़ भी आपके फ़ोन के स्पीकर से आएगा। इतना करने के बाद ठीक है, और एक आपको काम करना है, क्या करना है, फ़ोन में हेडफोन एक बार कनेक्ट करना। ठीक है, हेडफोन यहाँ पर माइक जैक कनेक्ट करना और 5 से 10 मिनट तक कोई भी ऑडियो या फिर वीडियो आपको प्ले करना है, प्ले करते रहिए। उसके बाद हेडफोन डिस्कनेक्ट कीजिए और फिर म्यूज़िक बंद कीजिए और देखना आपके फ़ोन में ये जो प्रॉब्लम है, स्पीकर से जो आवाज़ नहीं आ रही, काफ़ी कम आ रहा है, ये सभी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगे। तो जो भी मैंने आपको 3 से 4 सेटिंग्स बताया वो आपको फॉलो करना है। ये करने के बाद देखना 101% आपके फ़ोन के स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा और स्पीकर से तेज़ आवाज़ भी आएंगे। कोई भी ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फिर भी चाहते और भी आवाज़ को बढ़ाना, डिस्क्रिप्शन में मैंने एक ऐप लिंक दिया है, उस ऐप को डाउनलोड करके स्पीकर की आवाज़ को 300 गुना तक और भी बढ़ा सकते हो। डिस्क्रिप्शन में ऐप लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप और भी आवाज़ बढ़ाना नहीं चाहती हो तो ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप चेकआउट कर सकती हो। अगर आपके फ़ोन के स्पीकर में ये प्रॉब्लम सही हो चुका है तो ज़रूर कमेंट करना यस। अगर ये प्रॉब्लम सही नहीं हो सा है नो करके कमेंट करना। वीडियो अच्छा लगा वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।